बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये जी मैं आज मकई की एक बार फिर वीडियो आपके सामने पेश करूँगा, तो उम्मीद है कि वीडियो को पूरा देखिएगा। तो अभी ये मौसम बरसात शुरू हुई है, तो आपके सामने ये धुंध छाई हुई है। तो दूसरी बात ये कि अभी दोबारा से जो है ना, हमारी मकई में ये आपको नज़र आ रही होंगी ज़रा ज़रा बूटियाँ उग रही हैं ये। तो इस वजह से हम इसकी एक बार फिर मट्टी चढ़ाएंगे इस पे, ताकि ये बूटियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। और माशाल्लाह से पहले की जो मिट्टी इस पर चढ़ाई गई है, तो उसके चढ़ने का बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आ रहा है। तो अब ये बूटियों की थोड़ी सी ये आपको नज़र आ रही होंगी उग रही हैं, तो ये परेशानी हो गई है ज़रा, तो इसको भी हम इंशाल्लाह दूर करेंगे। तो मौसम बरसात में इसकी मकई की जितनी गोडी और जितनी देखभाल की जाए, इतना अच्छी इसकी पैदावार होती है। अस्सलाम वालेकुम।